है सनम, तुझे अपनी तन्हाई कहूँ या फिर मेरी रूह की सुकूनियत। शायद तुझे पता नहीं कि शायद तुझे पता नहीं कि तेरी रुसवाई भी मेरी चाहत है और तेरी नफ़रत की भी मैं करूँ इबादत। मिटा जाऊँ खुद की शख्सियत या लिख जाऊँ खुद की सांसों पर नाम तेरा, या खुद की तबाही से लिख दूँ तेरे दिल पर अपनी मोहब्बत से मोहब्बत। जो अक्सर कहते थे आप, जो अक्सर कहते थे आप, मिटा दूंगी तुझे अपनी हर उन यादों से जहाँ जहाँ तेरा साया होगा। मगर ऐ सनम, कैसे मिटा पाओगे अपनी उन यादों को जो मेरी सांसों से सिमटा हुआ खुद ही तेरा हमसाया होगा। कहते हैं शिद्दत से चाहा हो अगर किसी को तो पूरी कायनात तुम्हें उनसे मिलाने में जुट जाती है। कहते हैं शिद्दत से चाहा हो अगर किसी को तो पूरी कायनात तुम्हें उनसे मिलाने में जुट जाती है। चाहा तो हमने भी उन्हें दिलो जान से था, चाहा तो हमने भी उन्हें दिलो जान से था। हमारी चाहत भी वो और हमारी कायनात भी वही थी। फिर ऐसी क्या खलिश थी या ऐसी क्या खता हुई थी हमसे जो हमारी मोहब्बत के लम्हों को भी बस 2 पल की मोहब्बत ना नसीब हो सकी। जो पता होता कि अपनी बदकिस्मती भी यूं रुख बदल जाएगी, ना खोते हम कभी तेरी उन जुल्फों की छाँव तले, न डूब जाते यूं तेरी मदहोश निगाहों की मदहोशी में, न खोते खुद को तेरी धड़कन की कशिश में। तन्हा जी लेते तेरी रूह के एहसास में, थम जाते वहीं तेरे लबों के ठहराव में, सिमट कर रह जाते तेरी सांसों में। है सनम, तुझ में हमें खुद को खो जाने को जी करता है। तेरी यादों की दफन खुद के कब्र पर तेरे सीने पर सर रख हमें सारी उम्र यूं तुझसे लिपट कर सुकून से खुद को सुला जाने को जी करता है। गम भी देखो ना मेरे महबूब, है मेरे हमनवा, आज यादों की सीज सजाए हमारा बेसब्री से इंतज़ार किया करता है। और दूर तन्हाई अपनी वक्त बेबस अपनी सीज सजा चुकी होती है। हरे जाने वाले वक्त यूं अकेले तो न जा, है मेरे हमदर्द मेरी मोहब्बत की रूह, यूं हमें अकेला छोड़ तो न जा। कि इससे तो मौत भली कि जीते जी ना मिली हमें एक कंधा 2 आंसू बहाने को। कि इससे तो मौत भली कि जीते जी ना मिली हमें एक कंधा 2 आंसू बहाने को। आज देख सनम, दौड़े चले आए हैं 4 कंधे, मेरी तन्हाई मेरी बेबसी की अर्थी उठाने को।